बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किचन विद गुड्डो में हाजिर हम एक नई रेसिपी के साथ। आज मैंने आपके लिए बहुत ही लाजवाब और बहुत ही मज़ेदार किस्म की चिकन कढ़ाई बनाई है। ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी होती है। आप जब बनाएंगे तो आपको भी मज़ा आ जाएगा। ये चपाती के साथ खाएं, नान के साथ खाएं, दोनों के साथ ही बहुत ही जायके वाली लगती है। नए व्यूअर्स जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आए चले रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये इसके अज्जा हैं। आधा टीस्पून मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का लिया है, और 1 टीस्पून मैंने भरकर सुर्ख लाल मिर्च का लिया है। 1 टीस्पून मैंने भरकर क्या कहते हैं हल्दी पाउडर लिया है। 1 टीस्पून मैंने कुटी हुई लाल मिर्चें ली हैं। 2 टेबल स्पून मैंने अदरक लेके उसको कूट लिया है, और ये पिसा हुआ लहसुन लिया है 1 टीस्पून लिया है मैंने। 1 किलो मैंने चिकन लिया है, उसको बहुत अच्छी तरह से धो के मैंने खुश्क कर लिया है। और ये आधा किलो टमाटर लिए हैं, थोड़ी सी हरी मिर्चें ली हैं। ये साबुत गरम मसाले हैं, 3 छोटी इलायची है, 1 बड़ी इलायची है, 8-10 साबुत काली मिर्चें हैं, और 3-4 लौंगे हैं, और 1 टीस्पून नमक है। आए चले अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। और चूल्हे पे पतीली रखेंगे, उसमें मैंने 1.5 कप मैंने ऑयल डाला है। ऑयल को ज़रा सा गर्म करने के बाद मैंने इसमें चिकन डाल दी है, और चिकन को मैं सब इसी तरह फैला दूँगी। और आँच को मैं हल्की नहीं रखूँगी, तेज़ रखूँगी। अगर मैंने आँच हल्की कर दी तो इसका पानी, चिकन अपना पानी छोड़ देगी, और तेज़ आँच पे ही मुझे इसको फ्राई करना है। ये सब चिकन मैंने इसमें शामिल कर दी है ऑयल के अंदर। अब इसको हम चलाएंगे और इसको हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। लाइट ब्राउन करना है हमें, और इसमें ये भून भी जाएगी और इसका पानी भी खुश्क हो जाएगा। और देखें ये इसका कलर भी चेंज हो गया है, और इसका पानी भी खुश्क हो गया है सारा चिकन का। अब हम इस चिकन को हम निकाल लेंगे, अच्छी तरह से छान के निकालेंगे हम झटक के, ताकि इसका ऑयल इसमें से निकल जाए। सिर्फ हमें चिकन ही निकालनी है इसमें से। देखें सारी चिकन मैंने निकाल ली है। अब जो ये ऑयल था इसी में मैं साबुत गरम मसाले इसमें शामिल कर दूंगी, जो मैंने निकाल के रखे थे। काली मिर्चें, लौंगे, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, ये सब मैंने इसमें निकाल के जो रखे थे वो मैंने ऑयल में शामिल कर दिए हैं। और ऑयल में ज़रा सा इसको कड़कड़ाऊँगी ताकि इसकी खुशबू ऑयल में आ जाए गरम मसालों की। फिर उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी मैं इसमें। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद मैं इसको ज़रा सा भूनूँगी, और भूनने के बाद फिर मैं इसमें पाउडर मसाले सारे शामिल कर दूँगी। इसको भी हल्का सा भूनूँगी मैं, और थोड़ा सा पानी डालूँगी ताकि ये हमारे मसाले जले नहीं। और जो मेरे टमाटर थे उसके मैंने 2-2 टुकड़े कर लिए हैं, और इस मसाले में पतीली में मैं इस तरह ये उल्टे करके रख दूँगी ताकि ये बिल्कुल गल जाएँ। और ढकना ढक कर मैं 10-15 मिनट के लिए इसको हल्की आंच पे छोड़ दूँगी। और देखिए 5-10 मिनट हो गए हैं और टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं इसका छिलका ऊपर से ये उतार लूँगी। देखें कितनी आसानी से इसका छिलका ऊपर से उतर रहा है, और छिलका गलने में ही टाइम लगता है। तो हम इसी तरह आधे 2-2 टुकड़े करके हम इस तरह अगर टमाटर डाल देंगे तो जल्दी से वो छिलका उतर जाता है, और टमाटर भी जल्दी से भून जाते हैं। एक एक करके मैं सबके छिलके उतार लूँगी इस तरह, और सबके छिलके उतार लिए हैं मैंने टमाटर के। और इसको एक चमचे की मदद से गोद दूँगी, और ताकि इसको ये भुन जाए और गल भी जाए। फिर इसको ढककर मैं पकाऊँगी 5-10 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छी तरह से टमाटर गल जाएँ हमारे। 5-10 मिनट हो गए हैं और हम ढकना हटा के देखेंगे तो देखें हमारे टमाटर भी बहुत अच्छी तरह से भुन गए हैं, पानी भी खुश्क हो गया है। इसको ज़रा सा चलाने के बाद ये जो सब मैंने फ्राई करके चिकन रखी थी वो सब मैं इसमें शामिल कर दूँगी, और हल्के हाथ से मैं इसको चलाऊँगी ताकि हमारी चिकन टूटे नहीं। सब मसाले में मिक्स करूँगी ताकि मसाला भी इसमें मिक्स हो जाए सब। और हल्के आंच से इस तरह मिक्स करने के बाद फिर मैं इसको दोबारा से ढककर इसको पकाऊंगी। 10-15 मिनट हो गए हैं, हम ढकना हटा के देखेंगे। देखिए हमारे ये चिकन भी अच्छी तरह से भुन गया है, और गल भी गई है चिकन हमारी अच्छी तरह से, और मसाला भी खुश्क हो गया है। ये देखें मैं आपको चला के दिखाती हूँ। देखें चिकन भी अच्छी तरह से गल गई है और मसाला भी भुन गया है।
अब हम इसमें थोड़ी सी आधा कप दही डाल देंगे। दही डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे हल्के हाथ से। आँच को थोड़ा सा कम कर दिया हमने ताकि हमारी दही फटे नहीं, और इसको हल्के हाथ से हम मिक्स करते हुए आएंगे, चलाते हुए आएंगे। और दही का पानी भी हम खुश्क कर लेंगे तेज़ आंच पे। और देखें ये दही का पानी खुश्क होता हुआ आ रहा है हमारा। इसी स्टेज पे हम क्या कहते हैं, थोड़ी सी हम इसमें भुना हुआ ज़ीरा डालेंगे आधा टीस्पून, और आधा टीस्पून ही हम काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। और जो हमें हरी मिर्चें रखी थी वो हमने 2 हिस्सों में काट ली हैं, 2-2 टुकड़े कर लिए हैं, वो भी हम इसमें शामिल कर देंगे। और इसको बिल्कुल हल्की आंच पे दम पर रख देंगे हम। 5-10 मिनट के बाद जब हम पतीले का ढकना हटा के देखेंगे, और हमने चूल्हा बंद कर दिया था, देखिए तार भी ऊपर आ गया और बिल्कुल हमारी चिकन कढ़ाई तैयार हो गई है। एक डिश आउट करेंगे, एक डिश लेंगे, उसमें हम चिकन कढ़ाई निकालेंगे। देखें कितना प्यारा कलर आया, और जितना देखने में अच्छी होते हैं जायके में भी बहुत टेस्टी है। इसको हम हरी मिर्चों से, हरा धनिया से गार्निश करेंगे। आप भी बनाएंगे तो आपको भी मज़ा आ जाएगा, और अपने मेहमानों को बनाकर ज़रूर खिलाइएगा। अगर मेरी रेसिपियाँ आपको पसंद आती हैं तो लाइक और शेयर कर दीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।